फाइटर बोट है ये मशीन। ये देखिए इसका कार्बोरेटर में है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यामाबुसी का ऑफ ऑन स्टार्टर है। ये इसका प्रोपेलर है। पंखा है। यमाबुसी है गाइस, ये यमाबुसी है। अभी बिल्कुल ही ये पेड़ को टूटेगा है। यहाँ का ध्यान में दौड़ेगा ये। कल ये बहुत सारे लोग लेकर दौड़ेगा।